हेलो दोस्तों, मैं गुरु इलेक्ट्रॉनिक्स से। दोस्तों आज फिर मैं आपके लिए एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों आज हमारे पास ये देखिए सनसुई कंपनी का स्मार्ट टीवी आया हुआ है। दोस्तों 32 इंची है दोस्तों, जिसके अंदर आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों, और टीवी तो चालू है लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है। देखिए दोस्तों, इसको हमने खोल लिया है। ये देखिए, अब खोल के दोस्तों सबसे पहले क्या है दोस्तों, मैं अपनी हर वीडियो में आपको ये बताता हूँ दोस्तों कि आपको किस फॉल्ट में सबसे पहले दोस्तों क्या चेक करना चाहिए। दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बनाऊँगा, इसलिए एक छोटी सी वीडियो बनाऊँगा आज। दोस्तों सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले तो आप ये अपनी केबल की वायर जो होती है हमारी 3RC लीड बोलते हैं इसको दोस्तों, ये तो इसको चेक कर लीजिए। इसकी वजह से भी साउंड नहीं आता है दोस्तों। और अगर इसको लगाने से वॉल्यूम अपना पूरा कर लीजिए। अगर वॉल्यूम से भी दोस्तों साउंड नहीं आता है तो फिर दोस्तों आप अपने ये हमारे स्पीकर होते हैं दोस्तों, ये देखिए खोल रखा हमने जो, ये हमारे 2 स्पीकर लगे हुए हैं। तो फिर दोस्तों इसको चेक करिए। आइए चलिए इसे चला के एक बार देख लेते हैं और फिर चेक करते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, चलिए इसकी लीड लगा देते हैं। और ये हमने दोस्तों स्विच ऑन कर दिया है और यहाँ देखिए लाइट जा रही होगी दोस्तों। ये देखिए, चलिए इसको स्टैंड बाई ऑन कर देते हैं दोस्तों। यहाँ देखिए बैक लाइट चालू हो जाएगी, ये देखिए दोस्तों। और हमारा टीवी भी चालू हो चुका होगा। देखिए दोस्तों ये टीवी हमारा चालू हो गया है। और दोस्तों मगर इसमें साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो देखिए, चलिए अगर दोस्तों LED टीवी में आपके साउंड नहीं आ रहा हो तो दोस्तों मैंने बताया आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले दोस्तों हमें कोई भी एक स्पीकर ले लेना है, जिसको इसकी मदद से ही दोस्तों इसको चेक करेंगे। ये देखिए इसके 2 तार हैं दोस्तों, और ये हम इसके स्पीकर के ही ऊपर दोस्तों पॉइंट पे ही लगा के चेक करेंगे। एक तो टेररिज्म देखिए, और वो उसके साथ दोस्तों हमारा साउंड आवश्यक है दुनिया के लिए। चालू हो गया है। दूसरी चीज इससे दोस्तों हमें ये पता चल जाता है कि हमारा स्पीकर उसको प्रोटेक्ट किया जाए, सहायता का। तो दोस्तों ऐसे पता करिए कि हमारा स्पीकर खराब है दोस्तों। अगर दूसरा स्पीकर लगा के साउंड आ जाता है तो समझ लेना स्पीकर खराब है, और हमें तुरंत इसको स्पीकरों को दोनों को 2 स्पीकर लगे हैं दोस्तों इसके अंदर। एक देखिए यहाँ लगा होगा, ये देखिए, और एक दोस्तों यहाँ लगा हुआ है। दोस्तों ये दोनों स्पीकर हमें चेंज कर देने हैं। चलिए दोस्तों ये स्पीकर चेंज कर देते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारे पुराने स्पीकर हैं, और ये देखिए दोस्तों हमने ये दोनों स्पीकर लगा दिए हैं। अब चलिए दोस्तों इसको पैक करके उसको एक बार चला कर चेक करके देखते हैं साउंड आया है या नहीं आया। काल में देश ने खेलों की दुनिया में अभूतपूर्व तरक्की हमारे टीवी में आवाज में खेलों से जुड़ी दोस्तों साउंड बहुत बढ़िया आ रहा है, खेलो इंडिया और फर्स्ट क्लास हो गया है। ओलंपिक पोडियम स्कीम की चलिए इसकी आवाज कम ज्यादा करके देख लेते हैं दोस्तों। आयोजनों में जाने से पहले पदक जीतने के बाद ये देखिए दोस्तों टीवी हमारा ओके हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो दोस्तों मेरे चैनल को लाइक कर देना, और चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर देना, और बेल आइकन दबाना ना भूले दोस्तों, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। चलो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।